गुड मॉर्निंग बच्चों, दिस इज संतोष, संतोष श्रीवास्तव, एंड टुडे आई एम विद द एडिटोरियल ऑफ 2 मई 2020. यू कैन सी द एडिटोरियल, रिकवरिंग अर्ली एंड इम्प्रूव्ड रिकवरी रेट इज पॉजिटिव न्यूज, बट रिड्यूसिंग न्यू इन्फेक्शंस इज क्रूशियल. वी कैन अंडरस्टैंड दैट दिस इज द टाइम ऑफ COVID-19. Each and every country is going to suffer by this kind of disease, or you can say by this virus. The editorial is also based on the same type of topic, means so COVID-19, or you can say coronavirus 2019. The writer has told us in this article or in this editorial that It is true that there are number of cases increasing regularly, but it is also a fact that the reduction rate of the patients is satisfactory. Means so, on one side, the patients are going to take a huge kind of row, but on the other, there are number of patients who are being recovered or who are recovering. So we can say that there is a ray of hope, but the main thing is what? That there are a number of cases, we are not in the eyes of the government, means they are hidden. And so the data that is being produced cannot be accurate, because if the cases that are before us are shown that this is the case and there is a reduction, you can say, in the cases. But on the other, what can be done with the people who are not coming out just in the eyes of the government so that they may be tested? This is the factor that is that can be said that the data cannot be accurate without having tested all the people who are under the suspicion. So just let's go ahead and find out what is hidden in this editorial. Okay, first we should see the word power. Okay, word power, the most important thing. And today, you know, I would prove that there are number of words which are going to be repeated in this editorial. And this is what I want to tell you children, that if you are regularly reading these editorials, there will be a time when you will be practiced. And if you are going to be practiced, it means the words which were difficult for you would be easy for you. When you are doing a lot of practice, regularly reading, showing your honesty, showing your dedication, then, okay, let's go ahead. These are the words. These are the words. First word is metric. Metric, you know, meter, you can understand. Paimana means relating to a system of measurement. So, कहीं भी अगर metric लिखा हो, तो metric means कोई पैमाना, कोई meter किसी चीज का, okay? Next word is also related with the metric, parameter. Parameter means a limit, means a limit or boundary, which defines the scope of a particular process or activity. Means किसी कार्य की जो एक सीमा है, जो limit है, जो boundary है, that is called parameter. You can say also paimana. Next word is before you, outcome. Ordinary word you can say. Outcome is the result, the consequence. Means परिणाम होता है, वो आपका आउटकम होता है. मीन्स द वे अ थिंग टर्न्स आउट, मीन्स जिस तरीके से कोई चीज आपके सामने आती है. अ कॉन्सिक्वेंस मीन्स एक परिणाम, मीन्स किसी चीज का कोई इफेक्ट हो, परिणाम है, कोई रिजल्ट हो, परिणाम है, कोई अपशॉट है, परिणाम है. ये इंपॉर्टेंट वर्ड है बच्चों. कोई कॉन्सिक्वेंस है, वो परिणाम है. ओके, ये छोटी लाइन में पढ़ दे रहा हूं. इट इज द आउटकम ऑफ आवर ओन डीड. डीड मीन्स कार्य होता है, ये हमारे अपने कार्य का क्या है,
आउटकम है, परिणाम है. तो आउटकम, रिजल्ट, कॉन्सिक्वेंस, परिणाम. ओके, द नेक्स्ट वर्ड इज बिफोर यू, एनकाउंटर. एनकाउंटर यू हैव हियर अ नंबर ऑफ टाइम्स. एनकाउंटर मीन्स आमना सामना होना, मीन्स किसी चीज का आमना सामना होना, और इन अदर वर्ड यू कैन से मुठभेड़ होना. ओके, तो अनएक्सपेक्टेडली बी फेस्ड विद आर एक्सपीरियंस समथिंग हॉस्टाइल आर डिफिकल्ट. कोई ऐसी चीज अचानक हो जाए जिसकी आपने कल्पना नहीं की, सोचा नहीं था आपने, और वो चीज बहुत डिफिकल्ट हो आपके लिए, दैट इज अ एनकाउंटर. मीन्स अचानक किसी से टकरा जाना, आमना सामना हो जाना, दिस इज एनकाउंटर. एक्चुअली यू एनकाउंटर अ लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स इन योर लाइफ, मीन्स अपनी जिंदगी में आप बहुत सारी कठिनाइयों का इस तरीके से अचानक सामना करते हैं. ओके, लेट्स गो, लेट्स सी द सिनोनिम्स. कन्फ्रंट, एनविसेज, रन इनटू. ओके, मीन्स आमना सामना या अचानक किसी से कम क्रॉस कर जाना, मीन्स बंप इनटू कर जाना. वी एनकाउंटर सम अननोन प्रॉब्लम्स एवरी डे, यानी हर दिन कुछ अनजानी समस्याओं से हमारा क्या हो जाता है, आमना सामना हो जाता है, उन्हें अनुभव करना पड़ता है. दिस इज एनकाउंटर, कन्फ्रंट करना. नेक्स्ट वर्ड इज बिफोर यू, फैटलिटी. फैटलिटी जस्ट लाइक मॉर्टलिटी, मीन्स एन ऑकरेंस ऑफ डेथ बाय एक्सीडेंट इन वार आर फ्रॉम डिजीज, यानी अगर कोई एक्सीडेंट से युद्ध में या डिजीज में मर जाता है, दिस इज फैटलिटी और मॉर्टलिटी यू कैन से. तो दिस इज डेथ, दिस इज मॉर्टलिटी, दिस इज कैजुअलिटी. कैजुअलिटी वी हैव हर्ड अ लॉट ऑफ टाइम्स. एग्जाम्पल इज अ सेंस ऑफ फैटलिटी ग्रिप्ड हर. ग्रिप मीन्स जकड़ लेना, ये था ना जकड़. तो अ सेंस ऑफ फैटलिटी ग्रिप्ड हर, यानी मृत्यु की यानी मौत की भावना ने उसे क्या कर लिया, जकड़ लिया, मीन्स उसे डरा दिया उसने. तो फैटलिटी, मॉर्टलिटी, डेथ मीन्स मृत्यु. नेक्स्ट वर्ड इज बिफोर अस, डिस्मल. डिस्मल मीन्स निराशाजनक. कॉजिंग अ मूड ऑफ ग्लूम, जो आपके अंदर निराशा ले आए, और डिप्रेशन मीन्स हताशा ले आए, दैट इज कॉल्ड डिस्मल. द सिनोनिम्स ग्लूमी, डिंगी, मेलनकोलिक, मॉर्नफुल, मोरोज और डोलफुल, मीन्स उदास, दुखी, निराशाजनक. दिस इज ही वाज सैड, वो दुखी था एट हिज डिस्मल परफॉर्मेंस, अपने निराशाजनक परिणाम पर, प्रदर्शन पे वो क्या था, सैड था. ओके, तो डिस्मल मीन्स निराशाजनक, डिसअपॉइंटिंग यू कैन से. हाइपोथेसिस, हाइपोथेसिस मीन्स परिकल्पना. कोई ऐसी चीज, कोई ऐसा विचार जो सच्चाई के बिना हो, आप सोचते हो लेकिन वास्तविकता के धरातल पे वो खरा न उतरता हो, दैट इज अ हाइपोथेसिस. कहीं भी हाइपो है मीन्स बहुत अधिक, ऊंचा, ज्यादा. थेसिस में समझते होंगे शोध, कोई कार्य. अ प्रपोजिशन यानी कोई ऐसा प्रस्ताव मेड एज अ बेसिस फॉर रीजनिंग, जिसको तर्क के लिए आपके सामने लाया गया हो, लेकिन विदाउट एनी एजम्पशन ऑफ इट्स ट्रुथ, जिसमें सत्य को कोई धारणा न हो, यानी सत्य का कोई अनुमान न हो, वो क्या है, हाइपोथेसिस. मीन्स एक कंजेक्चर है, मीन्स अनुमान है, स्पेक्यूलेशन है, अनुमान है, सपोजिशन है, मीन्स सपोज करना, मीन्स मानना है. इट इज अ हाइपोथेसिस, यह एक परिकल्पना है, दैट की एवरी इवेंट हैज अ कॉज, कि हर एक घटना का क्या होता है, कोई ना कोई कारण होता है. एक परिकल्पना यानी कहने मतलब हो सकता है उसका कोई कारण न भी हो. ओके चिल्ड्रन, लेट्स गो अहेड, एंड द नेक्स्ट वर्ड इज बिफोर अस, दिस इज इम्यूनाइजेशन. एक्चुअली इन ब्रिटिश इंग्लिश यू हैव टू यूज SATION. ओके, इम्यूनाइजेशन इम्यूनिटी से बना है, इम्यून से बना है, और आप जानते हैं इम्यून इम्यूनिटी या इम्यूनाइजेशन का अर्थ क्या हो जाएगा, मीन्स आपकी प्रतिरक्षा जो होती है, जो आपको सेफ करती है, वो गार्ड्स, वो आपकी इम्यूनाइजेशन या इम्यूनिटी होता है, इम्यून होता है. मीन्स द एक्शन ऑफ मेकिंग अ पर्सन आर एनिमल इम्यून,
यानी वो कार्य जिसमें हम किसी व्यक्ति को या किसी जानवर को इम्यूनो बना देते हैं, मीन्स प्रतिरक्षित बना देते हैं टू इन्फेक्शन, जिससे उसे कोई संक्रमण न हो, टिपिकली बाई इनोक्यूलेशन। और ऐसा हम कैसे करते हैं? इनोक्यूलेशन मीन्स टीका लगा करके, इनोक्यूलेशन समझते हैं टीकाकरण होता है, यानी उसे टीकाकरण कर दिया गया जिससे किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन का उसे खतरा न हो। दिस इज इम्यूनाइजेशन, इम्यून से बना है। द नेक्स्ट वर्ड इज बिफोर अस पैंडेमिक। आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन टू यू, पैंडेमिक मीन्स महामारी, मीन्स कोई वाइड स्प्रेड डिजीज, महामारी। दिस इज अबाउट अ डिजीज प्रेवलेंट ओवर अ होल कंट्री, जो पूरे देश में व्याप्त हो, आर द वर्ल्ड या पूरे विश्व में व्याप्त हो, दैट इज अ पैंडेमिक। ओके, ये रैम्पेंट है, मीन्स व्यापक है, ये राइफ है, फैला हुआ है, ये वाइड स्प्रेड है, विस्तृत है, हर तरफ फैला हुआ है, ये एपिडेमिक है, एक महामारी है, ये प्रेवलेंट है, प्रचलित है, हर तरफ व्याप्त है, विद्यमान है, ये परवेशिव है, मीन्स व्याप्त है, फैला हुआ है। द रिजल्ट्स मे हैव बीन स्क्यूड बाय एन इन्फ्लुएंजा पैंडेमिक, यानी जो रिजल्ट्स हैं उनमें कहीं कहीं बाधा पड़ी होगी, किसके द्वारा? बाई एन इन्फ्लुएंजा पैंडेमिक, यानी पैंडेमिक के द्वारा, उस इन्फ्लुएंजा की महामारी के द्वारा। इन्फ्लुएंजा समझते हैं ना, फ्लू को कहते हैं, बुखार को कहते हैं, एक्चुअली इन्फ्लुएंजा को ही शॉर्ट में फ्लू कहते हैं बच्चों। ओके, नेक्स्ट वर्ड पोटेंशियल, यू मे हैव हियर्ड दिस वर्ड पोटेंशियल, मीन्स सशक्त, जिसके अंदर क्षमता है, संभावनाएं हैं, प्रोस्पेक्टिव है, वो पोटेंशियल उसके अंदर है। Having or showing the capacity, जिसके अंदर ये क्षमता हो, to develop into something in the future, कि वो आगे भविष्य में किसी चीज में परिवर्तित हो जाए, बढ़ जाए, तो उसके अंदर क्या है बच्चों? Potential है। Okay? Let's see the words, synonyms, forceful, efficient, able है वो। Okay? They launched a single A रह गया यहां पर, they launched a campaign, उन्होंने एक कैंपेन चलाया, एक अभियान चलाया, टू वो पोटेंशियल कस्टमर्स, पोटेंशियल कस्टमर्स यानी जो सशक्त कस्टमर्स थे, क्षमतावान कस्टमर्स थे, उन्हें वो करें, वो करना प्रसन्न करना, खुश करना, मनाना, मीन्स चापलूसी करना, तो उन्हें खुश करने के लिए उन्होंने क्या चलाया? एक कैंपेन चलाया, मीन्स पूरा अभियान चलाया। तो पोटेंशियल मीन्स क्षमतावान। बच्चों जब लाइन ही पढ़ते हैं आपने, इससे भी कई सारे वर्ड्स आपके तैयार हो जाते हैं, चाहे ऊपर आपने प्रीवेलेंट पढ़ा हो, यहां आपने अभी देखे क्या पढ़ा था, ये वर्ड कैंपेन पढ़ा आपने, कस्टमर्स तो आप जानते ही हैं, कैंपेन समझते होंगे, अभियान होता है, चुनाव अभियान को भी आप कैंपेनिंग कहते हैं। चलिए नेक्स्ट दो वर्ड्स हमारे पास और हैं, ये दो वर्ड्स आपके सामने हैं। पहला वर्ड ट्रांसफ्यूजन है, जो आपने परसों, आपने द डे बिफोर यस्टरडे आपने पढ़ा था, इन्फ्यूजन, दिस इज ट्रांसफ्यूजन, एक से दूसरे में जब आप संचार करते हैं, दैट इज कॉल्ड ट्रांसफ्यूजन, मीन्स एन एक्ट ऑफ ट्रांसफरिंग डोनेटेड ब्लड, यानी वो ब्लड जो डोनेट किया गया था उसे ट्रांसफर करने का कार्य जो होता है वो ट्रांसफ्यूजन कहलाता है। ब्लड प्रोडक्ट्स या ब्लड प्रोडक्ट्स को ट्रांसफर करने का कार्य, आर अदर फ्लूड या कोई अन्य कोई फ्लूड, अन्य कोई लिक्विड इन टू द सर्कुलेटरी सिस्टम ऑफ अ पर्सन आर एनिमल, यानी किसी व्यक्ति या किसी जानवर का जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, ब्लड का सिस्टम होता है पूरा, उसमें यानी उसके शरीर में ब्लड ट्रांसफर करना या ब्लड प्रोडक्ट्स को ट्रांसफर करना ट्रांसफ्यूजन कहलाता है, मीन्स क्या? संचार करना। ओके, लेट्स सी द लाइन, मेजर ब्लीडिंग नीडेड ट्रांसफ्यूजन, मेजर ब्लीडिंग यानी बहुत अधिक अगर ब्लीडिंग हो रही, रक्त बह रहा है, नीडेड ट्रांसफ्यूजन, तो उसके लिए किससे जरूरत थी? ट्रांसफ्यूजन के, अर्थात तो किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा डोनेट किया गया ब्लड उसे क्या किया जाए? ट्रांसफ्यूज कर दिया जाए, संचारित कर दिया जाए। एंड लास्ट वर्ड इज वेरी इंपॉर्टेंट, कन्वलसेंट, ये कन्वलेस से बना है, मीन्स किसी को स्वास्थ्य लाभ करना। देखें ये एक व्यक्ति के बारे में, ऑफ अ पर्सन रिकवरिंग फ्रॉम एन इलनेस, जो किसी बीमारी से उभर रहा हो, आर मेडिकल ट्रीटमेंट या फिर किसी मेडिकल ट्रीटमेंट से उबर रहा हो, वो कन्वलसेंट कहलाता है, मीन्स स्वास्थ्य प्राप्त करने वाला
व्यक्ति, यानी एक ऐसा बीमार व्यक्ति जो धीरे धीरे स्वस्थ हो चुका है, वो कन्वलसेंट हो चुका है, वो रिक्यूपरेटिंग है, यानी खोए हुए स्वास्थ्य को रिक्यूपरेट कर रहा है, फिर से प्राप्त कर रहा है, वो रिकवरिंग है, उस खोए हुए स्वास्थ्य को रिकवर कर रहा है। लाइन देख लें, ही इज अ कन्वलसेंट चाइल्ड, यानी वह एक ऐसा बच्चा है जो स्वास्थ्य लाभ ले रहा है, मीन्स स्वास्थ्य उसका सही हो रहा है। कुछ और चाहिए बच्चों, देख लें, ये मेरी सिंगल ग्रामर टिप आज की है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, और इस एडिटोरियल को आज पढ़िएगा, आपको इस समझ में आएगा मैं क्यों कहता हूं कि एडिटोरियल बहुत जरूरी है। चाहे आप सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट पढ़ते हो, नाउन पढ़ते हो, कुछ भी पढ़ते हो, हर जगह एडिटोरियल आपके काम का है। चलिए पहले आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या है आज की हमारी टिप। आज का ग्रामर टिप मेरा है कि एनी ऑफ के बाद, ईच ऑफ के बाद, वन ऑफ के बाद, ईदर ऑफ के बाद या नीदर ऑफ के बाद हमेशा प्लूरल काउंटेबल नाउन लें, ठीक है। लेकिन प्लूरल काउंटेबल नाउन लेने के बावजूद यू विल हैव टू यूज अ सिंगुलर वर्ब, ओके। इफ यू आर यूजिंग एनी ऑफ, इफ यू आर यूजिंग ईच ऑफ, इफ यू आर यूजिंग व्हाट व्हाट ईदर ऑफ, इफ यू आर यूजिंग नीदर ऑफ, यू विल हैव टू यूज अ प्लूरल काउंटेबल नाउन, बट योर वर्ब विल बी सिंगुलर, इट विल नॉट बी प्लूरल, ओके। See the examples. These are the examples. Any of the shops is plural, is not open, but is singular. Either of the boys are plural, but has is a singular. Either of means do mein se ek. Each of the students is plural. Is good is a singular, each of pratyek. Neither of the incidents are plural, but is bad or singular. Neither of do mein se koi bhi nahi, this is neither of, or either of do mein se ek, okay. Let's proceed. Structure of today's sentence, ye samjhe aur fir hum seedhe editorial pe aate hain. Dekh le kaise hum ise padhte hain bachcho. The public health strategy तो याद हो गया होगा ना, रणनीति, एक कोई प्रॉपर जो प्लानिंग होती है वो स्ट्रैटेजी होती है किसी चीज के। The public health strategy यानी जो सार्वजनिक स्वास्थ्य की रणनीति है फॉर COVID-19, किसके लिए? COVID-19 के लिए has किसके लिए बच्चों? स्ट्रैटेजी के लिए has to sharply focus, उसे केंद्रित होना है, ध्यान देना होगा On helping people, किस चीज पे ध्यान देना होगा? लोगों की मदद करने पर। और यहां देखिए helping people के बाद क्या है? Determine आ गया, ये verb की first form बच्चों। यहां जो मैं आपको बताना चाहता हूं वो देखिए ये है, जैसे ऐसे आप लिखते होंगे ना, I saw him go, we made him laugh, we felt the milk boil, they heard him sing, I watched him. कुछ भी ले सकते हैं, आई वॉच्ड हिम गो। यहां ध्यान रखें बच्चों, हर जगह आप आईएनजी फॉर्म भी ले सकते हैं, लेकिन मैं जो बताना चाहता हूं वो दूसरी चीज है। चलिए यहां देखते हैं, हमने एक जगह सी लिया, एक और वर्ड अगर आप यूज करना चाहते हो देख लें, अगर आप करना चाहते हैं तो आई नोटिस्ड हिम सी। देखें जब भी आप मेक का प्रयोग करते हैं, पहले यहां से है, जब भी आप सी का प्रयोग करें, मेक का प्रयोग करें, फील का प्रयोग करें, हियर का प्रयोग करें, वॉच का प्रयोग करें, नोटिस का प्रयोग करें, और एक जो आपके वाक्य में ही दिया गया था वो भी मैं लिख दे रहा हूं, आई हेल्प्ड हिम क्रॉस द रोड, ठीक है। तो हेल्प का प्रयोग करें,
तो आप क्या चीज करें यहां ग्रामर की लैंग्वेज में, मीन्स ग्रामर में क्या करें एग्जाम्स में आप, कि इसके बाद जो आपकी वर्ब होते ये सब, ये सब इन्फिनिटिव्स हैं, लेकिन ये इन्फिनिटिव जो है आपका ना, बॉयल, लाफ, सिंग, गो, सी, क्रश, ये कभी भी एक्टिव वॉइस में आप फुल इन्फिनिटिव में न लीजिएगा। एग्जाम में बच्चों आपको ऐसे दे देगा ये, ठीक है, देखें कैसे, ऐसे दे देगा, आई सा हिम टू गो दे देगा, ये गलत है आपका, आई फेल्ट द मिल्क टू बॉयल दे देगा, गलत है, आई हियर्ड हिम टू सिंग दे देगा, गलत हो जाएगा। यानी अगर आप फेल का प्रयोग करते हैं, वाच का प्रयोग करते हैं, नोटिस का प्रयोग करते हैं, मेक का प्रयोग करते हैं, सी का प्रयोग करते हैं, हेल्प का प्रयोग करते हैं, तो इन वर्ब्स के साथ अगर ऑब्जेक्ट के बाद इन्फिनिटिव आता है, देखिए ऑब्जेक्ट है ना, दे हियर्ड हिम और फिर सिंग क्या है ये इन्फिनिटिव, अगर वो इन्फिनिटिव आता है तो एक्टिव वॉइस में इन्फिनिटिव को फुल इन्फिनिटिव में न लें, यानी टू प्लस वर्ब न लें, लेकिन अगर ये वाक्य पैसिव वॉइस में होंगे तब देखिए आपको लेना पड़ेगा। देखिए मैं एक आपको या दो बना के दिखा दे रहा हूं, देखें अब यही हम पैसिव में बना दे रहे हैं, ही वॉज सीन टू गो, सही हो गया बच्चे, यहां देखिए सी है लेकिन गो के पहले मैंने क्या लिया, यहां पे टू लिया, फुल इन्फिनिटिव बनाया, क्यों, क्योंकि ये वॉइस वाज वर्ब के बाद सीन यानी पैसिव वॉइस है, तो आपको फुल इन्फिनिटिव लेना होगा। एक और वाक्य देख लें, सी वॉज हियर्ड टू सिंग, सही है बच्चों, क्योंकि ये पैसिव वॉइस, ये स्ट्रक्चर जरूर तैयार करिएगा आप, इसे और बेहतर समझ सकते हैं किसी टीचर से अगर आपने पढ़ा होगा या आगे पढ़ेंगे, और आगे अगर मेरा सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट मंडे से चलने वाला है तो वो आप और इन सब चीजों को बेहतर समझेंगे कि कैसे हम इन चीजों को मैनेज करते हैं। कल यानी आज भी आपका शाम को 7 से 8 वर्ब का लास्ट सेगमेंट मेरा यानी पार्ट 7 चलेगा, और मंडे से सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट शुरू होगा सेम टाइम पे 7 बजे, और शाम को 6 से 7 देखना ना भूलें मेरी एडिटोरियल पर, खास मेरी एक्सरसाइज विच इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर एग्जाम्स। ओके नाउ लेट्स गो अहेड एंड सी द एडिटोरियल। ध्यान रखिए बच्चों, जो बच्चे आज शनिवार को, कल शनिवार को वेट करेंगे एडिटोरियल, जान लें शनिवार को नॉर्मली मैं एडिटोरियल लेके नहीं आऊंगा, लेकिन मैं 2 काम कर सकता हूं, पहला 9 से 10 मैं कुछ विशेष लेकर आपको एक दिन के सैटरडे को मैं दूं, ताकि मुझे भी राहत रहे थोड़ी सी और मैं अन्य चीजों पे आपके काम कर सकूं, और शाम को 6 से 7 में शनिवार को जो 5 दिन 6 दिन का पूरा आपने वर्ड पावर वगैरह तैयार किया हो वो सारे कॉमन एरर्स वगैरह एक साथ करके मैं आपको वहां पे रिविजन करा दू, ये हो सकता है वो सबसे अधिक काम में आएगा। चलिए फिर देखते हैं एडिटोरियल आज का, दिस इज रिकवरिंग अर्ली, रिकवरिंग अर्ली यानी जो जल्दी रिकवर कर रहे हैं उस पर ये पूरा एडिटोरियल है, क्या कि एन इंप्रूव्ड रिकवरी रेट, ये पूरा आपका देखे वो है आपका क्या उसे कहते हैं सेंटेंस का सब्जेक्ट, ये जो रिकवरी रेट है बच्चों ना ये कंपाउंड नाउन है, और ये जो इंप्रूव्ड है ये आपका यहां पे एडजेक्टिव है पास्ट पार्टिसिपल के रूप में, और ये जो एन है यहां ये एक आर्टिकल है जिसे आप एक डिटरमिनर भी कह सकते हैं यहां पर, तो एन इंप्रूव्ड, ये एन किसके लिए लगा है बच्चों, ये इंप्रूव्ड या रिकवरी के लिए नहीं लगा है, ये किसके लिए लगा है रेट के लिए, सिंगुलर काउंटेबल नाउन है इसलिए यहां पर एन लगाया गया। देखें एन इंप्रूव्ड रिकवरी रेट यानी एक बेहतर रिकवरी रेट यानी जो सुधार की दर है इज सिंगुलर हो जाएगा, इज पॉजिटिव न्यूज, ये क्या है आपका एक पॉजिटिव न्यूज है, न्यूज देखे काउंटेबल नाउन नहीं था ना इसलिए इसके पहले ए नहीं लगाया गया, इज पॉजिटिव न्यूज, यह एक पॉजिटिव न्यूज है बट लेकिन रिड्यूसिंग न्यू इन्फेक्शंस, लेकिन नए संक्रमणों में कमी ले आना, यहां जीरंड है, जीरंड हमेशा सिंगुलर होता है इसीलिए यहां देखे रिड्यूसिंग के लिए आपकी सब्जेक्ट के लिए क्या लगाया गया इस लगाया गया, ठीक है, चाहे जीरंड हो चाहे इन्फिनेटिव हो चाहे कोई क्लाज हो, अगर ये सिंगल है ये हमेशा सिंगुलर वर्ब लेते हैं।
चलिए फिर देख लें, एन इम्प्रूव्ड रिकवरी रेट इज पॉजिटिव न्यूज, यानी एक बेहतर रिकवरी रेट जो है, सुधार की जो दर है, इज पॉजिटिव न्यूज। ये तो अच्छी खबर है, सकारात्मक पहलू है हमारा, सकारात्मक न्यूज है। बट रिड्यूसिंग न्यू इन्फेक्शन, लेकिन नए इन्फेक्शन में कमी ले आना इज क्रूशियल, महत्वपूर्ण है। यानी सही है कि हमारा जो रिकवरी रेट है वो बेहतर हो रहा है, लेकिन जो नए नए इन्फेक्शन आते जा रहे हैं उनमें कमी अगर हम ले आएंगे, ये हमारे लिए मोर इंपॉर्टेंट होगा, इट विल बी मोर इंपॉर्टेंट फॉर दिस कंट्री, फॉर दिस नेशन। ओके, लेट्स गो अहेड। सी हियर, डेटा, डेटा यू कैन अंडरस्टैंड डेटम का प्लूरल, लेकिन इंग्लिश में से सिंगुलर और प्लूरल दोनों में यूज करते हैं स्थिति अनुसार। डेटा फॉर कोविड 19, यानी कोविड 19 का जो डेटा है, मीन्स जो आंकड़ा है, देखिए इज लिया गया, इज स्टिल अ लॉन्ग वे फ्रॉम गिविंग अ कंप्लीट पिक्चर। यानी डेटा जो कोविड 19 के लिए है, वो डेटा इज स्टिल अ लॉन्ग वे, अभी वो बहुत दूर है, वो आंकड़े बहुत दूर है फ्रॉम गिविंग अ कंप्लीट पिक्चर। किस चीज को देने से? एक कंप्लीट पिक्चर देने से, यानी एक पूर्ण परिदृश्य देने से या प्रस्तुत करने से अभी बहुत दूर है क्या वो डेटा। मीन्स यानी डेटा जो है वो ये नहीं दिखा सकता है कि अभी हमारी कंप्लीट पिक्चर क्या है, बट लेकिन इट इज एनकरेजिंग, एनकरेजिंग यू कैन अंडरस्टैंड यहां एडजेक्टिव के रूप में यूज किया गया, इट इज एनकरेजिंग, लेकिन ये उत्साहवर्धक है, ये उत्साह बढ़ाने वाला है दैट कि द बेसिक मेट्रिक ऑफ द नंबर ऑफ दोज, लेकिन ये उत्साहवर्धक है दैट कि द बेसिक मेट्रिक, यानी जो मूल पैमाना है ऑफ द नंबर ऑफ दोज, उन लोगों की संख्या का, किन लोगों की संख्या का, रिकवरिंग, जो रिकवर कर रहे हैं, बेहतर हो रहे हैं, सुधर रहे हैं, मीन्स उनकी हालत में सुधार हो रहा है, उन लोगों की संख्या का एज अ शेयर ऑफ कंफर्म्ड इन्फेक्शंस, किस हिस्से के रूप में, उस हिस्से के रूप में जो लोग कंफर्म्ड इन्फेक्शंस के शिकार हो चुके थे। मैं जानता हूं बच्चों आपकी लाइनें उलझा रही होंगी, फिर से देखें आप। करेंट डेटा फॉर कोविड 19, यानी इसको पहले पढ़ लें आप, कोविड 19 के जो डेटा है इज स्टिल अ लॉन्ग वे, वो डेटा अभी भी बहुत दूर है फ्रॉम किस चीज से, गिविंग अ कंप्लीट पिक्चर, कि हम उससे एक पूर्ण परिदृश्य की कल्पना कर सके, यानी पूरा जो पिक्चर है हम अभी इस डेटा के द्वारा नहीं देख सकते हैं, लेकिन लेकिन इट इज एनकरेजिंग, लेकिन ये बात क्या है हमारी, उत्साह बढ़ाने वाली है, प्रमोट करने वाली है हमको, दैट की द बेसिक मेट्रिक ऑफ द नंबर ऑफ दोज, यानी उन लोगों की संख्या का जो मूल पैमाना है, किन लोगों की संख्या का, रिकवरिंग, याद करें हु आर रिकवरिंग, जो लोग रिकवर कर रहे हैं एज अ शेयर ऑफ कंफर्म्ड इन्फेक्शंस, यानी जो कंफर्म इन्फेक्शंस थे उनके हिस्से से जो लोग धीरे धीरे क्या कर रहे हैं, रिकवर करते जा रहे हैं, ये चीज उनकी जो संख्या है उसका मूल पैमाना जो है इज शोविंग, वो ये दिखा रहा है, क्या दिखा रहा है कि इंप्रूवमेंट इन इंडिया, कि भारत में क्या हो रहा है, सुधार हो रहा है। ठीक है, थोड़ा बहुत आपने समझा होगा क्या, कि विद द हेल्प ऑफ द डेटा वी कैन नॉट एनालाइज ईच एंड एवरीथिंग, बट इट इज एनकरेजिंग दैट द नंबर ऑफ केसेस आर गोइंग डाउन, द पीपल आर बींग मोर एंड मोर रिकवर्ड, दिस इज एनकरेजिंग। ओके, लेट्स गो अहेड। द हेल्थ मिनिस्ट्री, स्वास्थ्य मंत्रालय, हैज सेड, यानी स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है, ऐसे बोले, हैज हैव हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, पास्ट परफेक्ट प्रेजेंट परफेक्ट, तो स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है दैट की द परसेंटेज, बच्चों अभी मैं सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट पढ़ाने जा रहा हूं ना, वहां मैं आपको बताऊंगा परसेंट को कैसे सिंगुलर यूज करते हैं या प्लूरल, और परसेंटेज को कैसे सिंगुलर या प्लूरल यूज करते हैं, द नंबर क्या होता है, अ नंबर क्या होता है, और ये सारी चीजें बच्चों कहां मिलती हैं, इसी एडिटोरियल शो की जाती, यहां से भी बहुत कुछ सीख सकते हैं। देखें, द हेल्थ मिनिस्ट्री हैज सेड, यानी स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है दैट की
द परसेंटेज ऑफ रिकवरीज, कि जो सुधार हो रहे हैं यानी जो धीरे धीरे स्वास्थ्य प्राप्त कर रहे हैं उनका जो परसेंटेज है, उनका जो प्रतिशत है करेंटली वर्तमान समय में स्टैंड सीख लिया होगा अब आपने कि द परसेंटेज को किसी भी सूरत में हमेशा सिंगुलर वर्ब के साथ रखते हैं. जैसे द परसेंटेज ऑफ द स्टूडेंट्स पासिंग वेरी लो, यानी इज वेरी लो, इसलिए द परसेंटेज को हमेशा सिंगुलर यूज करें. द परसेंटेज ऑफ सॉरी द हेल्थ मिनिस्ट्री हैज सेड, हेल्थ मिनिस्ट्री ने कहा है दैट की द परसेंटेज ऑफ द रिकवरीज, जो रिकवरीज हैं उनका जो परसेंटेज है, जो प्रतिशत है करेंटली स्टैंड्स एट जस्ट ओवर 25, वो ठीक 25 के ऊपर है. यानी 100 में 25 व्यक्ति क्या होते जा रहे हैं, इंप्रूव करते जा रहे हैं, रिकवरी करते जा रहे हैं. ऑलमोस्ट डबल, जो परसेंटेज डबल है, दुगना है ऑफ व्हाट इट वाज, किसका, जो ये था. कब था ये, कब था बच्चों, 2 weeks ago, 2 सप्ताह पहले. यानी 2 सप्ताह पहले जो परसेंटेज रेट था रिकवरी का, वो रेट अब क्या हो चुका है, बिल्कुल डबल, दुगना हो चुका है. समझ रहे होंगे. ओके बच्चों, मैं एक और चीज दिखाना चाहूंगा आपको. यहां पे एट जस्ट ओवर ऑलमोस्ट डबल ऑफ, ऑलमोस्ट मीन्स लगभग, ऑलमोस्ट डबल ऑफ व्हाट इट वाज 2 weeks ago. यहां देखें 2 weeks ago, एगो लगाना, तो फिर यहां देखें व्हाट इट वाज, पास्ट इंडेफिनिट लगाया गया. ओके, नेशनल डेटा ऑन अदर पैरामीटर्स, जो अन्य पैमाने हैं, जो अन्य मानक हैं, उन पर हमारा जो राष्ट्रीय आंकड़ा है अपीयर सिमिलर, वो बिल्कुल समान है टू डिजीज ट्रेंड्स, उन डिजीज ट्रेंड्स के विटनेस्ड ग्लोबली, जो वैश्विक रूप से दुनिया भर में विटनेस्ड देखी गई हैं, विद द वर्स्ट आउटकम्स, जिनमें सबसे बुरा परिणाम रहा है एनकाउंटर्ड एमंग एल्डरली पेशेंट्स, जिसका आपने किसके अंदर अनुभव किया है, किसके अंदर आपने पाया है, एल्डरली पेशेंट्स, वो लोग जो उम्र दराज रोगी हैं. कैसे देखे, ट्रांसलेटिंग इनटू अ केस फैटलिटी रेट ऑफ 51.2% फॉर इंडियंस ओल्डर देन 60, आगे 60 मिलेगा, नहीं, जो 60 साल से ऊपर के लोग हैं इनकी मौत, मरने का जो दर है, फैटलिटी रेट है इनकी, जो मौत मौत का दर, मृत्यु का दर है, वो 51.2% है. जबकि आगे आप पढ़ेंगे कि वास्तव में ये संख्या जो अन्य लोगों में है वो केवल 3 point कुछ है, जो हम आगे देख रहे हैं. देखें बच्चे, यहां से आप फिर से देख लें और क्लियर हो जाएगा. नेशनल डेटा ऑन अदर पैरामीटर्स, जो अन्य मानकों पर जो राष्ट्रीय आंकड़े हैं, हमारी आंकड़ा है अपीयर, यहां देखिए नेशनल डेटा को प्लूरल यूज कर लिया गया, ठीक है, अपीयर सिमिलर, वो समान प्रस्तुत हो रहे हैं, समान दिख रहे हैं बिल्कुल, टू डिजीज ट्रेंड्स, उन्हीं डिजीज ट्रेंड्स के विटनेस्ड ग्लोबली, जो डिजीज ट्रेंड्स आप कहां देख रहे हैं, विटनेस्ड ग्लोबली मीन्स वैश्विक स्तर पर, दुनिया भर में आप देख रहे हैं. कैसे, विद द वर्स्ट आउटकम्स, जिसमें सबसे बुरा परिणाम, द वर्स्ट समझते होंगे बैड का सुपरलेटिव डिग्री, सबसे बुरा जो परिणाम, सबसे बुरा जो एक परिणाम निकल रहा है एनकाउंटर्ड एमंग एल्डरली पर्सन, वो किसके अंदर देखा जा रहा है बच्चों, वृद्ध लोगों के अंदर देखा जा रहा है, वृद्ध मरीजों के अंदर देखा जा रहा है. ट्रांसलेटिंग इनटू अ केस फैटलिटी रेट, जहां उनकी मृत्यु दर जो है वो 51.2% है फॉर इंडियंस ओल्डर देन 60, किनके लिए, उन भारतीयों के लिए जो 60 साल से ऊपर के हैं. यानी अगर 100 लोग बीमार पड़े, एल्डरली पीपल 60 साल से ऊपर, तो उसमें 51.2% लोगों की मौत क्या हो जा रही है, निश्चित हो जा रही है. व्हाट इज इंपॉर्टेंट टू नोट हाउएवर, मैंने बताया था जब भी बीच में हाउएवर हो दो कॉमा के साथ, उसे हमेशा पहले पढ़े बच्चों, मींस जो भी हो, ये इसका अर्थ होता है जो भी हो. व्हाट इज इंपॉर्टेंट टू नोट, जो चीज नोट करना जरूरी, जिस चीज पर ध्यान देना जरूरी है, इज दैट, आपको पता है बच्चों ये इस किसके लिए है, दिस इज फॉर
व्हाट इज इंपॉर्टेंट टू नो, ये पूरी एक क्लास है ना। और मैंने अभी कहा था पूरी क्लास हमेशा क्या होती है, सिंगुलर होती है। ये सब्जेक्ट यही है बच्चों, व्हाट इज इंपॉर्टेंट टू नोट इज, यानी जिस चीज पे ध्यान दिए जाने की जरूरत है वो क्या है, इज दैट, वो ये है कि वेदर इट इज रिकवरी और डेथ, चाहे रिकवरी हो यानी बेहतर होने की प्रक्रिया हो, और डेथ या मृत्यु की बात हो, नॉट ऑल केसेस आर रिकॉर्डेड। सबसे बड़ी चीज है कि सारे केसेस रिकॉर्ड नहीं किए जा रहे, उनके आंकड़े नहीं प्राप्त हो रहे हैं। फार, किस लिए, फार अ वैरायटी ऑफ रीजंस, किसकी वजह से, बहुत सारी अन्य कारणों की वजह से। अ वैरायटी ऑफ रीजंस मीन्स कई सारी अन्य कारण, यानी कई सारी अन्य कारणों की वजह से जो आंकड़े हैं वो प्राप्त नहीं हो पा रहे हैं। तो फिर चाहे रिकवरी हो चाहे डेथ हो, इसका कोई बहुत मैटर नहीं करता है। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। देयर मे बी अनटेस्टेड पीपल, ऐसे लोग हो सकते हैं जिनका क्या ना हुआ हो, टेस्ट ना हुआ हो, हु हैव रिकवर्ड, और वो क्या हो गए हो, रिकवर कर गए। ये पता है बच्चों हु किसके लिए है, पीपल के लिए। इसलिए देखिए हु के साथ क्या लगाया आपने, हैव लगाया। क्यों, क्योंकि हु विच दैट जो आपके प्रोनाउंस होते हैं रिलेटिव प्रोनाउंस, ये हमेशा अपने एंटीसीडेंट के अनुसार चलते हैं। बट एक अवस्था ऐसी होती है जहां दैट अपनी एंटीसीडेंट के अनुसार नहीं चलता है, जिसे हम सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में आगे पढ़ेंगे। देखें बच्चों, करें देयर मे बी अनटेस्टेड पीपल, यानी ऐसे लोग भी हो सकते हैं जो अनटेस्टेड हो, मीन्स जिनका अभी टेस्ट न हुआ हो, हु हैव रिकवर्ड, और वो क्या हो गए हो, सुधार हो गया उनमें, सही हो गए हो। आल्सो इसके अलावा ये बात भी है कि इन द लॉन्ग टर्म लंबे समय के अंतराल पर मोस्ट रिकवर फ्रॉम द इन्फेक्शन, अधिकतर लोग इन्फेक्शन से क्या कर लेते हैं, रिकवर कर लेते हैं, अर्थात स्वास्थ्य अपना प्राप्त कर लेते हैं, अर्थात उनकी बीमारी क्या हो जाती है, दूर हो जाती है। इट इज देयर फॉर इंपरेटिव, मैंने कहा हुआ है बच्चों एडिटोरियल पढ़ने के फायदा है कि आप वर्ड्स स्ट्रक्चर सारे रिपीट होते रहेंगे। अगर आप याद हो तो इंपरेटिव आपको याद हो गया होगा, जो चीज नेसेसरी होता है वो इंपरेटिव होता है, दैट इज इंपॉर्टेंट फॉर यू इज इंपरेटिव, आवश्यक, जरूरी, महत्वपूर्ण। करें कि इट इज देयर फॉर इंपरेटिव, इसलिए यह जरूरी है टू फाइंड पॉजिटिव केसेस अर्ली, कि जो केसेस पॉजिटिव हैं उन्हें हम जल्दी पहचाने, जल्दी पता लगाए उनके बारे में, एंड असेस, एंड के बाद हमेशा वही वर्ब आएगी जो एंड से पहले है। तो देखिए वहां पे था ना, इट इज देयर फॉर इंपरेटिव टू फाइंड है ना यहां पे, इसलिए यहां पे एंड असेस, एंड के बाद दोबारा टू ना ले यदि आपने एंड से पहले फुल इंफिनिटिव यूज किया हो। देख लें, करें इट इज देयर फॉर इंपरेटिव, इसलिए जरूरी है, क्या जरूरी है, टू फाइंड पॉजिटिव केसेस अर्ली, कि जो पॉजिटिव केसेस हैं उनके बारे में हम जल्दी आंकड़े जुटा लें, एंड असेस, और ये आकलन कर लें द पेस ऑफ रिकवरी एक्यूरेटली, और असेस, और तभी हम क्या करें, आकलन करें, मूल्यांकन कर लें, एक तरह से पता लगा लें द पेस ऑफ रिकवरी, कि रिकवरी की जो रफ्तार है वो हमें कैसे पता चल जाएगी, एक्यूरेटली मीन्स बिल्कुल सही सही तथ्यात्मक तरीके से प्राप्त हो जाएगी। चलिए आगे देखते हैं। Among, जब भी होगा दो से अधिक लोग होंगे, among the countries, सही है, among the countries यानी देशों के बीच में, moving, यहां वर्ब नहीं बच्चों ध्यान रखिएगा, प्रेजेंट पार्टिसिपल है, moving to a mass testing strategy, कौन से देश, वो देश which are moving to a mass testing strategy, जो देश बृहद टेस्टिंग रणनीति की तरफ क्या हो रहे हैं, मूव कर रहे हैं, नहीं, among the countries, उन देशों के बीच में जो देश मूव कर रहे हैं एक मास टेस्टिंग स्ट्रेटजी की तरफ, यानी बृहद स्तर पे टेस्टिंग करने की तरफ, आफ्टर अ मेजर्ड लॉकडाउन, कब, जब उन्होंने सही तरीके से लॉकडाउन किया, एंड सक्सेसफुल कंट्रोल, और सफलतापूर्वक नियंत्रण किया ओवर वायरल ट्रांसमिशन, किस पर नियंत्रण किया, वायरल ट्रांसमिशन,
यानी एक तरह से कम्युनिटी ट्रांसमिशन, एक दूसरे से फैलने पर उन्होंने नियंत्रण किया, वो जो उनका मूविंग टू अ मास ट्रेनिंग स्ट्रेटजी आफ्टर अ मेजर लॉकडाउन एंड सक्सेसफुल कंट्रोल ओवर वायरल ट्रांसमिशन इज, वो क्या है? न्यूजीलैंड. वो कौन है? न्यूजीलैंड. वो देश कौन है? न्यूजीलैंड. कम समझे हो? फिर से देख लें आप. देखें, करें अमंग द कंट्रीज, उन देशों के बीच विच आर दैट आर मूविंग टू अ मास टेस्टिंग स्ट्रेटजी, यहां तक जो देश मास टेस्टिंग स्ट्रेटजी रणनीति की तरफ बढ़ रहे हैं. कब? आफ्टर अ मेजर लॉकडाउन, जब उन्होंने सही समय पे क्या किया? लॉकडाउन किया सोच समझ करके. एंड सक्सेसफुल कंट्रोल, और सफलतापूर्वक क्या? सफल नियंत्रण किया. किसके ऊपर? ओवर वायरल ट्रांसमिशन. किसके ऊपर? उस वायरल ट्रांसमिशन यानी जो वायरस था उसके फैलाव पर नियंत्रण किया. एमंग दोज कंट्रीज, उन देशों के बीच में वो कौन सा देश है? इज न्यूजीलैंड. कौन है वो? न्यूजीलैंड. इन टर्म्स ऑफ डेथ, यानी जहां तक डेथ का सवाल है, मीन्स मौतों का सवाल है, मौतों का जो तुलनात्मक रूप से अध्ययन है उसमें, देयर कुड बी अननोन फैटलिटीज, कुछ ऐसे भी मौतें हो सकती हैं जो अननोन हो, जिनके बारे में पता ना हो, कास्ट बाई कोविड 19, जो किसकी वजह से हुआ हो? कोविड 19 की वजह से हुआ हो. आउटसाइड हॉस्पिटल्स, और कहां हुआ हो? हॉस्पिटल्स से बाहर हुआ हो, इसलिए उनके आंकड़े तो हमको आपको मिल नहीं पाएंगे. चलिए आगे देखते हैं बच्चों. जैसे डॉक्टर्स इन द यूनाइटेड स्टेट्स, देखिए यूनाइटेड स्टेट्स के पहले क्या लगाया गया? द. डॉक्टर्स इन द यूनाइटेड स्टेट्स, जो यूनाइटेड स्टेट्स में डॉक्टर्स हैं, ध्यान रखिए बच्चों, यूनाइटेड स्टेट्स के लिए हैव नहीं लगा है, किसके लिए लगा है? डॉक्टर्स के लिए. क्यों? क्योंकि ये जो प्रीपोजिशन होता है ना, ये प्रीपोजिशन के जो बाद नाउन प्रोनाउन होता है वो मैटर बहुत नहीं करता है, उसके जो पहले नाउन प्रोनाउन है वो मैटर करता है. तो मैटर क्या है यहां पे? सब्जेक्ट आपका रियल सब्जेक्ट डॉक्टर, तो डॉक्टर्स के अनुसार क्या हो जाएगा? मेड हो जाएगा. ओके, करें डॉक्टर्स इन द यूनाइटेड स्टेट्स, यानी यूनाइटेड स्टेट्स में जो डॉक्टर्स हैं, हैव मेड अ कंट्रास्टिंग डिटर्मिनेशन ऑफ पीपल. कंट्रास्टिंग डिटर्मिनेशन मीन्स अलग अलग उनका निर्धारण कर लिया उन्होंने ऑफ पीपल, किनका कर लिया? लोगों का. कैसे कर लिया? हु हैड द वायरस, उन लोगों का निर्धारण कर लिया जिन लोगों के अंदर वायरस था, बट लेकिन वो लोग डाइड ऑफ अनरिलेटेड कॉजेज, लेकिन वो किसी अन्य कारण से, गैर संबंधित कारण से क्या हो गए थे? वो मर गए थे. ऐसे लोग यानी वो लोग जिनके अंदर वायरस तो था लेकिन उनके मरने की वजह कोई और थी, उनके लिए अमेरिका के डॉक्टर्स ने कंट्रास्टिंग डिटर्मिनेशन किया. मीन्स दे मेड अ सेपरेट व्हाट काइंड ऑफ आउटकम, उन्होंने एक अलग से परिणाम निकाला. दीज आर द पीपल हु आर अफेक्टेड बाय द वायरस एंड दीज आर द पीपल हु आर आल्सो अफेक्टेड बाय द वायरस, बट दीज आर द पीपल हु हैव डाइड बाय द वायरस, बट दीज आर द पीपल हु आर नॉट डाइड बाय द वायरस, हु हैव नॉट डाइड बाय द वायरस, हु हैव डाइड बिकॉज ऑफ सम डिफरेंट रीजंस. ओके, करें दीज फाइंडिंग्स. फाइंडिंग्स मीन्स भी परिणाम होता है, ठीक है? किसी चीज के बारे में अगर आपको जानकारी हो जाती है तो वो परिणाम होता है, जानकारी. दीज फाइंडिंग्स, ये जानकारियां जो है, एंड ट्रेंड सर, और जो ये प्रचलन है, ट्रेंड है, अंडर स्कोर द इंपॉर्टेंस ऑफ रिसर्च, ये उस रिसर्च के इंपॉर्टेंस को अंडर स्कोर कर दे रहा है, मीन्स क्या कर दे रहा है? कम कर दे रहा है. ऑन द प्रोग्रेशन, कौन सा रिसर्च? जो प्रोग्रेशन पर चल रहा है, प्रगति पर चल रहा है, किस चीज की प्रगति पर? ऑफ द पैंडेमिक इन इंडिया, किस चीज की प्रगति पर? जो भारत में ये महामारी फैली हुई है, भारत में जो महामारी फैली हुई है इसके प्रोग्रेशन पर जो रिसर्च यानी ये जो शोध चल रहा है, इसके महत्व को ये अंडर स्कोर कर दे रहा है. क्या? कि ऐसे लोग जो है, वो लोग जिनके अंदर वायरस था लेकिन वो मर गए किसी अन्य कारण से. ओके बच्चों, लेट्स गो अहेड. द कंपैरेटिवली, जैसे आपने कंपैरेटिवली देखा ना, आपके मन में आ गया होगा कि आगे
पॉजिटिव डिग्री का आपको होना चाहिए। और अगर एडिटोरियल में न भी दिया गया हो बच्चों, तो भी ग्रामर के लेवल पर ना याद कर लें कि कंपेरेटिवली, रिलेटिवली और फेयरली के बाद हमेशा क्या आएगा, पॉजिटिव डिग्री। और यही मैं आपसे कहना चाह रहा हूं, एडिटोरियल पढ़ते पढ़ते ही आपको कई सारी चीजों की आदत हो जाएगी। देख लीजिएगा, द कंपेरेटिवली लो डेथ, एग्जाम में आपको लोअर डेथ दे दिया जाएगा। द कंपेरेटिवली लो डेथ, यानी जो तुलनात्मक रूप से लो डेथ हो रही, मीन्स लो डेथ रेट है, यानी मृत्यु दर का जो कम है, कम होना है फ्रॉम कोविड 19 इंडिया, किसमें, भारत में कोविड 19 से, यानी कोविड 19 से भारत में जो मरने वालों की संख्या का तुलनात्मक स्तर पे कम होना है, ऑफिशियली एस्टिमेटेड एट 3.2%, जिसे आधिकारिक रूप से हम 3.2% के रूप में आंकड़े, मैं कह रहा था ना 3.2% के रूप में आंकड़े, क्या डेथ रेट, यानी मृत्यु दर, किसकी वजह से, कोविड 19 की वजह से। यानी ये सच है कि द कंपेरेटिवली लो डेथ रेट, यानी भारत में जो डेथ रेट है वो तुलनात्मक रूप से क्या है, कम है, किस चीज की, मृत्यु दर से, फ्रॉम कोविड 19, यानी कोविड 19 से, कहां पर, भारत में, ऑफिशियली एस्टिमेटेड एट 3.2%, नहीं भारत में ये आकलन किया गया, एस्टिमेट लगाया गया है कि मरने वालों की संख्या की जो दर है वो 100 में 3.2%, ये आधिकारिक आंकड़ा है। लेकिन ये जो लो डेथ रेट है बच्चों, ना रिमेन्स अ टॉपिक, देखिए रेट सिंगुलर था ना, इसकी वर्ब यहां है आके, रिमेन्स अ टॉपिक फॉर सिस्टमैटिक स्टडी, यह एक सिस्टमैटिक स्टडी यानी व्यवस्थित अध्ययन का रिमेन्स अ टॉपिक क्या रह जाता है, एक विषय बना रह जाता है। यानी कहा जा सकता ऑफिशियली कि 3.2% मृत्यु दर है भारत में कोविड 19 से, लेकिन इस पर हमको व्यवस्थित रूप से स्टडी करने की क्या है, आवश्यकता है। करें इवन अकाउंटिंग फॉर, याद करें अकाउंटिंग फॉर, किसी चीज के लिए कारण होना, जिम्मेदार ठहराना, हिसाब लगाना, आंकड़ा देना, यही सब ना। तो इवन अकाउंटिंग फॉर या जिम्मेदार ठहरा देना, कारण बन जाना, इवन अकाउंटिंग फॉर इनएबिलिटी टू आइडेंटिफाई ऑल वायरस कॉज्ड डेथ्स, यानी वायरस की वजह से जितनी भी मौतें हुई हैं उनको पहचानने की, उनको आइडेंटिफाई करने की हमारी जो इनएबिलिटी है, एंड मिसक्लासिफाइड फैटलिटीज, और जो हम सही तरीके से क्लासिफाई नहीं कर पा रहे हैं मौतों की, कि कौन सी मौत कोविड 19 की वजह से हुई है और कौन सी मौत अन्य कारणों से हुई है, ये जो इनएबिलिटी हमारी है उसे जिम्मेदार ठहराने के बावजूद, द एब्सेंस ऑफ अ लार्ज नंबर ऑफ सीवियरली डिस्ट्रेस्ड पेशेंट्स इन हॉस्पिटल्स, हॉस्पिटल जो बहुत सारे सीवियरली डिस्ट्रेस्ड पेशेंट्स हैं, बहुत अधिक निराश हताश रोगी हैं, स्टैंड्स इन कंट्रास्ट, ये बिल्कुल विरोध के रूप में हमारे सामने आ जाता, मीन्स विरोधाभास उत्पन्न कर देता है, टू किस चीज का विरोधाभास बच्चों, टू द एक्सपीरियंस एब्रॉड, उस अनुभव के विपरीत जो एब्रॉड, जो हम विदेशों में देख रहे हैं। फिर से देखें बच्चों, लाइन अच्छी है, समझने में आपकी दिक्कत आएगी, देखें, इवन मीन्स यहां तक की, इवन मीन्स भी होता है इस सेंस में, से इवन ही डिड नॉट हेल्प मी, उसने भी मेरी मदद नहीं की, यहां तक कि उसने भी मेरी मदद नहीं की, जिस शब्द के पहले हो उसके लिए वो इवन लगाते हैं। इवन अकाउंटिंग फॉर, यानी यदि हम जिम्मेदार भी ठहरा दें किस चीज को, इनएबिलिटी अक्षमता को, टू आइडेंटिफाई कि हम पहचान नहीं पा रहे, ऑल वायरस कॉज्ड डेथ्स, किनको नहीं पहचान पा रहे, सभी वायरस की वजह से होने वाली मौतों को, एंड और किसको हम जिम्मेदार ठहरा दें, मिसक्लासिफाइड फैटलिटीज, कि हम जो मृत्यु हो रही है, मौतें हो रही हैं, उनको हम सही तरीके से उनका वर्गीकरण नहीं कर पा रहे हैं। इवन अकाउंटिंग फॉर, यानी यदि हम इन चीजों को जिम्मेदार भी ठहरा दें, तब भी द एब्सेंस ऑफ अ लार्ज नंबर ऑफ सीवियरली डिस्ट्रेस्ड पेशेंट्स, तो जो हमारी हॉस्पिटल्स में बुरी तरह से निराश रोगी हैं, उनकी जो अनुपस्थिति है बच्चों, वो अनुपस्थिति
stands in contrast, वो बिल्कुल अलग है to the experience, उस अनुभव के abroad, जो अनुभव कहां देख रहे हैं, विदेशों में देख रहे हैं, notably, मुख्यतः in the US, कहां पर, विशेष रूप से अमेरिका में, as well as many countries in Europe, और इसके साथ साथ यूरोप के कई अन्य सारे देशों में देख रहे हैं, ठीक है, थोड़ा बहुत समझ लिया आपने, ठीक है बच्चों, लास्ट पैसेज आपकी लाइनें हैं, द जॉन्स हॉपकिंस डेटाबेस, जॉन हॉपकिंस एक संस्था है इसलिए द लग गया, द जॉन्स हॉपकिंस डेटाबेस, डेटाबेस मीन्स आंकड़े, ये जॉन्स हॉपकिंस के जो आंकड़े हैं गिब्स, यहां देखिए डेटाबेस के लिए सिमिलर यूज किया गया, गिब्स द फैटल्टीज पर 100 कंफर्मड केसेज एज 15.7 फॉर द यूके एंड बेल्जियम फॉर एग्जाम्पल, यानी एग्जाम्पल के लिए हम क्या ले सकते हैं कि जो द जॉन्स हॉपकिंस का डेटाबेस है आंकड़ा है वो क्या कहता है, वो कहता है कि जो यूके यानी जो ब्रिटेन है और जो बेल्जियम है वहां 100 कंफर्मड केसेस में से मृत्यु दर कितनी है बच्चों, 15.7% है, जबकि भारत में आंकड़ा कितना दिखाया जा रहा है ऑफिशियली 3.2%। There are many hypotheses. Hypothesis को ध्यान से देखें बच्चों, मैं चाहूंगा आप एक चीज देख लें, एक दो मिनट लगेगा आपका, लेकिन आपको शायद रिमाइंडर हो जाए बच्चों का, या फिर जो बच्चे न जानते हो वो देख लें, देखें बच्चों ये वाक्य, ये शब्द देखें, ये थीसिस है आपका, ये सिंथेसिस है बच्चों, ये बेसिस है, ये सिनॉप्सिस है, ये हाइपोथेसिस है, ये एक्सिस है, ये एनालिसिस है, सारे शब्दों को ध्यान से देख रहे होंगे आप ना, और एक वर्ड अगर आपको याद हो ओएसिस है, और भी अगर मैं भूल रहा हूं, सिंथेसिस लिखा है मैंने शायद, हाँ लिखा है, थीसिस हुआ, सिंथेसिस हुआ, बेसिस हुआ, सिनॉप्सिस हुआ, हाइपोथेसिस हुआ, एक्सिस हुआ, एनालिसिस हुआ, ओएसिस हुआ, सारे शब्दों में देखे आईएस है लास्ट में, अगर इन नाउन्स को आपको प्लूरल बनाना है ना, कुछ नहीं करना है, ये देखे ये थीसिस था आपका ना, थीसिस, बस ये जो लास्ट का आई है इसे ई बना दे बच्चों, ये ओके, थीसिस, दिस इज द टर्म, दिस इज द what you can say method by which you can convert this kind of word into plural. तो last का जो I है उसे E में बदल लेंगे तो आपका plural हो जाएगा. चलिए आगे बढ़ते हैं. Okay, ये पढ़ रहे थे हम. देखें. देर आर मेनी हाइपोथेसिस, तो ध्यान देखे लास्ट का आई एस ई एस में प्लूरल हो गया, मतलब प्लूरल बना दिया गया है, अर्थात परिकल्पनाएं, अर्थात देर आर मेनी हाइपोथेसिस, बहुत सारी परिकल्पनाएं हैं फॉर द लेस डिसमल आउटकम इन इंडिया, ये भारत में जो लेस डिसमल आउटकम है यानी कम निराशाजनक जो परिणाम है, यानी जो हमारे यहां भारत में कम निराशाजनक परिणाम है उसके बारे में कई सारी कल्पनाएं हैं बेस्ड ऑन द इंपैक्ट, इंपैक्ट मीन्स प्रभाव, बेस्ड ऑन द इंपैक्ट ऑफ क्लाइमेट ने जो हमारी जलवायु के प्रभाव पर आधारित है, बेनिफिट्स ऑफ इम्यूनाइजेशन जो हमें प्रतिरक्षा का लाभ मिलता है उस पर आधारित है, एंड और अदर पॉसिबल फैक्टर्स और कुछ अन्य तथ्यों पर भी, कारकों पर, मानकों पर भी आधारित हैं, संभावित मानकों पर आधारित हैं, बट लेकिन दे रिमेन अनटेस्टेड, लेकिन वास्तव में अभी इनका टेस्ट नहीं हुआ, अभी इनका परीक्षण नहीं हुआ है। चलिए बिल्कुल अंतिम लाइनें आपके पास हैं। वाइल इंडियाज फैटल्टीज, भारत में जो मृत्यु दर है मतलब मौतें हैं मे बी लो, वो क्या हो सकती हैं, कम हो सकते हैं, एंड और एन इम्प्रूव्ड रिकवरी रेट, और जो बेहतर रिकवरी रेट है विल हेल्प, वो मदद दे सकता है, और देखिए बच्चों विल हेल्प के बाद
रिवाइव फर्स्ट फॉर्म में है ना, विल हेल्प रिवाइव द इकोनॉमी, और ये और किस चीज में मदद दे सकता है, हमारी अर्थव्यवस्था को रिवाइव करने में और जान डाल देने, बेहतर बनाने में। लेकिन देयर इज अ जेन्युइन वरी, लेकिन एक चिंता है, कौन सी चिंता है, असली चिंता है दैट की पेशेंट्स विद नॉन कोविड 19, वो रोगी जो कोविड 19 में नॉन यानी अभी उसके शिकार नहीं हुए हैं कंडीशंस ऐसी परिस्थितियों के, वो रोगी आर एट ग्रेटर रिस्क, उन्हें ज्यादा खतरा है फॉर पुअर हेल्थ आउटकम्स। किस लिए? क्योंकि उनका जो पुअर हेल्थ आउटकम्स यानी उनका स्वास्थ्य बेहतर नहीं हुआ है ड्यू टू लैक ऑफ एक्सेस टू, है ना, एक्सेस टू, ड्यू टू लैक ऑफ एक्सेस टू केयर, क्योंकि वो बेहतर तरीके से अपना ध्यान नहीं रख पाए हैं ड्यूरिंग द पैंडेमिक, किसके दौरान, इस महामारी के दौरान। समझ रहे होंगे बच्चों, करें द पब्लिक हेल्थ स्ट्रेटजी, जो सार्वजनिक स्वास्थ्य की रणनीति है फॉर कोविड 19, कोविड 19 के लिए वो स्ट्रेटजी हैश टू बच्चों याद है, हैव टू, हैश टू, हैड टू, ना है, ना था, पड़ता है, पड़ा, जैसे आई हैव टू गो, मुझे जाना पड़ता है, जाना है, यही ना। तो द पब्लिक हेल्थ स्ट्रेटजी फॉर कोविड 19 हैश टू शार्पली फोकस, इसे बहुत अच्छे तरीके से फोकस करना है ऑन हेल्पिंग पीपल, लोगों की मदद करने में। और देखिए हेल्पिंग पीपल है ना, यहां पे हेल्पिंग पीपल, इसलिए वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, यानी इसे फोकस करना है लोगों की मदद करने में, डिटरमिन देयर इन्फेक्शन इन्फेक्शन स्टेटस, ताकि वो लोग अपने इन्फेक्शन स्टेटस को बेहतर तरीके से पता लगा सकें, निर्धारित कर सकें थ्रू वाइडली अवेलेबल टेस्टिंग, किसके द्वारा, हर तरफ विस्तृत रूप से उपलब्ध टेस्टिंग के द्वारा। ओके, बिल्कुल अंतिम लाइन अब आपके सामने है, देखें बच्चों, करें दिस विल इनेबल सेलेक्टिव क्वारंटाइनिंग, इससे क्या होगा, वो सेलेक्टिव क्वारंटाइनिंग में जा सकते हैं, प्लानिंग ऑफ वेलफेयर मेजर्स, वो बेहतर तरीके से कल्याण के उपाय की प्लान कर सकते हैं, योजना बना सकते हैं, एंड पार्टिसिपेशन ऑफ पीपल, और लोगों की इसमें सहभागिता हो सकती है, हु हैव रिकवर्ड, जो सुधा, जिन्होंने स्वास्थ्य लाभ ले लिया है इन ट्रायल्स, परीक्षणों में, फॉर पोटेंशियल थेरेपीज, किससे, इसके लिए पोटेंशियल थेरेपीज यानी जो सशक्त थेरेपीज यानी उपचार की विधियां रही हैं, सच एज, जैसे कि कन्वलसेंट प्लाज्मा ट्रांसफ्यूजन, अभी आप बहुत सुनेंगे न्यूज चैनल्स पे, अरविंद केजरीवाल जी हैं या उत्तर प्रदेश में भी बहुत सारे लोग, अब डॉक्टर्स कह रहे हैं कि हम ये प्लाज्मा जो थेरेपी हमारी है इसके द्वारा हम लोगों को बेहतर कर सकते हैं। ये लाइन फिर से आप देख लें, करें सच एज कन्वलसेंट प्लाज्मा ट्रांसफ्यूजन, किस चीज के द्वारा, कन्वलसेंट यानी वो लोग जिन्होंने अब स्वास्थ्य प्राप्त कर लिया है यानी संक्रमण से उबर गए हैं, उनके प्लाज्मा को दूसरे लोगों में क्या करके, ट्रांसफ्यूजन करके, संचार करके, उनके अंदर डाल करके। इंडियाज स्ट्रेटजी, भारत की जो रणनीति है, विल नीड प्रिसाइज एंड इंटेंसिव मेजर्स, भारत की रणनीति को जरूरत होगी प्रिसाइज, बिल्कुल संक्षिप्त लेकिन सटीक, एंड इंटेंसिव मेजर्स, और गहन उपायों की जरूरत होगी टू ड्राइव डाउन द रिप्रोडक्शन नंबर, ताकि हम फिर से यानी जो बार बार वो वायरस के संक्रमित हो रहे हैं उन लोगों की संख्या को ड्राइव डाउन कर सकें, अर्थात उनकी संख्या को कम कर सकें, फॉर द, किस चीज के लिए, फॉर द वायरस यानी नंबर, फॉर द वायरस यानी जो वायरस से संक्रमित लोगों की संख्या बढ़ रही है उसे हम क्या कर सकें, ड्राइव डाउन कर सकें, मीन्स कम कर सकें, इसके लिए इंडियाज स्ट्रेटजी विल नीड प्रिसाइज एंड इंटेंसिव मेजर, इसके लिए भारत की रणनीति को जरूरत होगी एक सटीक और गहन उपायों की, मीन्स एक तरह से ऐसे मेजर्स अपनाए जाए जिससे वो संख्या हम घटा सके। मैं जानता हूं बच्चों, मैं आपके लिए जेन्युइन मेहनत करता हूं, आपको भी मेहनत करनी होगी, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके बारे में लोग क्या कहते हैं,
इससे फर्क पड़ता है कि आप अपने बारे में क्या सोचते हैं। तो मैं अपने बारे में सोचता हूं कि मैं आपके लिए मेहनत करता हूं, ये पढ़ते रहिए, देखिए वर्ड्स आपके लिए धीरे धीरे आसान होते नहीं होंगे तो कहिएगा, आसान होते जाएंगे, कॉमन एरर्स वगैरह आपकी बहुत आसान होती जाएगी, जिसके वजह से आगे आपको ओके लेट्स फिनिश दिस एडिटोरियल एंड आई विल मीट यू एट 6 PM टुडे एट 6 PM विद माई एक्सरसाइज ऑन एडिटोरियल। तो तैयार रहिएगा उसके लिए, ताकि आपके लिए कोई मुश्किल ना आए बच्चों।